हेलो गाइस, रोपेरो वर्कशॉप में आपका स्वागत है। मेरे पास कुछ देर पहले टिप्सन का कॉल आया था। उसने बोला कि तेरे पास जो भी काम है, कोई भी काम हो, वो सारा काम छोड़कर जल्दी से जल्दी मेरे पास आ जा, तुझसे कोई अर्जेंट काम है। मैं ये सोच रहा हूँ मेरे से ऐसा क्या अर्जेंट काम पड़ा है। उसने बोला कि तू जल्दी से जल्दी आ जा मेरे पास, तेरे से कुछ अर्जेंट काम है। तो मैं जल्दी से उसके पास जा रहा हूँ। ये मेरी गाड़ी है, मैं उस गाड़ी में बैठ कर जा रहा हूँ ताकि गाड़ी में जाऊँगा तो जल्दी से पहुँच सकूँगा। और मैं चल के जाऊँगा तो लेट पहुँचूँगा। तो जल्दी से जा रहा हूँ टिप्सन के पास। ऐसा क्या अर्जेंट काम पड़ा है, इस काम के बारे में पता लगाने के लिए जाना पड़ेगा यार। उसको मना भी नहीं कर सकता यार, वो भी मेरा दोस्त है। गाइस यार, मैं टिप्सन के घर पर पहुंच चुका हूँ। तो मैं सबसे पहले अपनी गाड़ी को पार्क कर देता हूँ। यहाँ पे अपनी गाड़ी को पार्क कर दूँ, यहाँ पे सेफ रहेगी। यहाँ पे अपनी गाड़ी को पार्क कर देता हूँ। अभी मैं टिप्सन के पूछने जा रहा हूँ कि ये क्या काम पड़ा, अर्जेंट काम, जल्दी से बता दो। हेलो टिप्सन, कैसे हो? ठीक हूँ भाई। मेरे से ऐसा क्या काम पड़ा भाई, इसलिए अर्जेंट बुलाना पड़ा? रोपेरो, मैं तुम्हें यहाँ ये बात बताने के लिए बुलाया हूँ कि मेरे को किसी मीटिंग के लिए बाहर जाना पड़ रहा है। रोपेरो को छोड़ कर जाना पड़ रहा है, तो मेरे लिए एक हेलीकॉप्टर की जरूरत है। तुमको मेरे लिए एक हेलीकॉप्टर लेके आना है। क्या तुम लेके आ सकते हो? हाँ भाई, लेके आऊँगा भाई, अभी जा रहा हूँ मैं लेने के लिए। तो दोस्तों, टिप्सन ने बोला कि मेरे को किसी मीटिंग में जाना है, इसलिए मैं रोपे हीरो को छोड़कर मीटिंग में जा रहा हूँ। इसलिए मेरे को मीटिंग में जाने के लिए मेरे को हेलीकॉप्टर की ज़रूरत पड़ेगी। तो तुम मेरे लिए एक हेलीकॉप्टर लेकर आओ। तो दोस्तों, मेरे को हेलीकॉप्टर लेने के लिए मिलिट्री वेव जाना पड़ेगा। यार, मिलिट्री वेव में एक प्रॉब्लम है, वहाँ से हेलीकॉप्टर निकालना बहुत ही मुश्किल काम है यार। वहाँ के फौजी लोग बहुत ही खतरनाक होते हैं, यहाँ पे गोलियाँ और बम से मार उड़ा देते हैं। तो दोस्तों, मैं फाइनली मिलिट्री वेव में पहुंच चुका हूँ। यहाँ पे वो सामने हेलीकॉप्टर पड़ा है, यहाँ पे बहुत मिलिट्री वेव वाले खड़े हैं, यहाँ पे अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ से हेलीकॉप्टर लेने जाऊँगा तो यहाँ मिलिट्री वेव वाले मेरे को मार डालेंगे। तो मैं ऐसा ऐसा सोचा है, मैंने एक आइडिया ढूंढा है। मैं पीछे से जाके हेलीकॉप्टर चुरा सकता हूँ। तो मैं गाड़ी में बैठ कर वापस पीछे जाता हूँ। यहाँ से मैं जाऊँगा तो क्या है, मिलिट्री वेव वाले मेरे को एक ही झटके में उड़ा सकते हैं, इसलिए मैं पीछे से जाके हेलीकॉप्टर चुरा सकता हूँ। तो दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अभी मैं मेरी गाड़ी यहाँ पे पार्क कर देता हूँ। अभी मैं गाड़ी पार्क कर दी। अभी मेरे को ना दीवार कूदनी पड़ेगी, तो मेरे को दीवार कूद के अंदर जाना पड़ेगा। नहीं तो अगर मैं ऐसे ही जाऊँगा तो मिलिट्री वेव वाले चौकन्ना हो जाएगा, मेरे को चुपके से जाना होगा। मैं दीवार तो कूद दी। अभी यहाँ पे सारे देख लेता हूँ कि मिलिट्री वेव वाला कहाँ कहाँ खड़े हैं। अभी मैं यहाँ से ज़ोर से भाग जाता हूँ ताकि कोई देख ना ले। अरे यार, मेरे को तो किसी ने देख लिया है, मिलिट्री वेव वाले चौकन्ना हो गए, गोलियाँ भी चलाने लग गए। मैं जल्दी से हेलीकॉप्टर के अंदर बैठकर जल्दी से हेलीकॉप्टर को उड़ा देता हूँ। नहीं तो यार, ये गोलियां बरसा के मेरे हेलीकॉप्टर को ब्लास्ट कर देंगे और साथ में मेरे को भी मार देंगे। हेलीकॉप्टर उड़ गया, मेरे पीछे पुलिस भी लग चुकी है यार। अभी बहुत ही मुश्किल रहा है, हेलीकॉप्टर को उड़ाने का बहुत ही मज़ा आ रहा है भाई। यार, पुलिस वाले मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे हैं, मैं क्या करूँ अभी। ऐसा करता हूँ, हेलीकॉप्टर को आगे लेके जाता हूँ, वहाँ पे जाके पुलिस वालों से फाइट करूँगा, तभी ऐसा रहेगा। खुली जगह में जाऊँ। यार, ये पुलिस वाला मेरा पीछा नहीं छोड़ रहा है, उसको उड़ा देते हैं यहीं पे। अरे यार, ये उड़ गया उड़ गया। अभी मैं थोड़ा आगे जाता हूँ यार, पुलिस वाले मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे हैं। अभी पुलिस वालों से यहीं मुझे फाइट करनी होगी। वो पुलिस वाला आ रहा है, उसको उड़ाना पड़ेगा अभी। यार, कहाँ जा रहा है, रुकना यार। ये उसको तो मार दिया। कहीं खुली जगह में जाना सही रहेगा, मेरे को खुली जगह में जा रहा हूँ। यार, ये पुलिस वाले नहीं मान रहे, उसको प्रसाद भी दे देते हैं। दोस्तों यार, मुझसे यहाँ पे फाइट नहीं हो रही है, मेरे को खुली जगह में जाके फाइट करनी पड़ेगी। यहाँ पे ये जगह बहुत अच्छी है, यहाँ पे फाइट करूँगा तो अच्छा रहेगा। यहाँ पे हेलीकॉप्टर को सबसे पहले मैं नीचे उतार देता हूँ यार, ताकि फाइट करने में बहुत ही आसानी होगी। यहाँ पे हेलीकॉप्टर को नीचे उतार देता हूँ। यहाँ पे पुलिस वालों की गाड़ियाँ भी घूम रही हैं यहाँ पे। फिर मैं नीचे उतर जाऊँगा। अरे यार, पुलिस वालों की गाड़ियाँ भी मेरे हेलीकॉप्टर के चारों ओर घूम रही हैं। यहाँ पे हेलीकॉप्टर को नीचे उतार देता हूँ। यार, पुलिस वाले की गाड़ी नीचे आ गई। वापस मेरे को उड़ाना पड़ेगा हेलीकॉप्टर को। मैं उड़ा रहा हूँ हेलीकॉप्टर को यार। अरे यार, ये क्या हो गया, गलती से मैं नीचे उतर गया। अभी क्या करूँ? जल्दी से मेरे को हेलीकॉप्टर में बैठना पड़ेगा जल्दी से वापस, नहीं तो ये लोग मेरे को मार देंगे। हेलीकॉप्टर को जल्दी से उड़ाना पड़ेगा वापस ऊपर, फिर इन लोगों की धज्जियाँ उड़ानी पड़ेगी। मेरे को यार रुपये वेस्ट टाउन में ना एक चीज़ बहुत पसंद आई है, हेलीकॉप्टर में ना एक ही गोले में सारा एरिया उड़ जाता है यार, बहुत ही अच्छा है यार। अभी मेरे को टिप्सन के पास जाना पड़ेगा, वो हेलीकॉप्टर के लिए वेट कर रहा होगा। तो मैं अभी टिप्सन के पास जा रहा हूँ। मेरे को ये बहुत गुस्सा आ रहा है यार, पुलिस वाले मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे हैं।
मेरे को हेलीकॉप्टर को जल्द से जल्द टिप्सन के पास पहुंचाना पड़ेगा। मेरे चारों ओर पुलिस वाले लगे हुए हैं, तो मैं ऐसे में हेलीकॉप्टर को टिप्सन के पास नहीं लेके जा सकता, नहीं तो टिप्सन की जान को खतरा हो सकता है। तो पहले मैं ऐसा करता हूँ, हेलीकॉप्टर को ऊपर उड़ा के कई बिल्डिंग पे उतार देता हूँ। टिप्सन को ये पता नहीं चलना चाहिए कि मैंने हेलीकॉप्टर चुरा के लाया है, और मैं कई अच्छी जगह देखकर हेलीकॉप्टर को नीचे उतार देता हूँ। ये तो जगह अच्छी नहीं है। मैं कई बिल्डिंग के ऊपर जाके हेलीकॉप्टर वाले स्थान पर ही हेलीकॉप्टर को नीचे उतार देता हूँ। तो दोस्तों, मेरे को हेलीकॉप्टर को कई बिल्डिंग पे नीचे उतारना होगा। नीचे ज़मीन पे तो नहीं उतार सकता, क्योंकि ज़मीन पे उतारूंगा तो पुलिस वाले मेरे को चारों तरफ से घेर देंगे। तो मैं कई बिल्डिंग पे हेलीकॉप्टर को नीचे उतार देता हूँ। मैं सबसे कोई अच्छी वाली बिल्डिंग को ढूंढ लेता हूँ, वहाँ पे हेलीकॉप्टर का सीन बना हुआ है, वहाँ पे हेलीकॉप्टर को नीचे उतार देता हूँ। फिर सारा मामला शांत होने के बाद फिर हेलीकॉप्टर को वापस नीचे लाऊंगा और टिप्सन दादा को हेलीकॉप्टर सौंप दूंगा। यहाँ पे धीरे से हेलीकॉप्टर को लैंड कर देता हूँ। फिर सारा मामला शांत होने के बाद में मैं वापस हेलीकॉप्टर के अंदर बैठकर टिप्सन दादा के पास जाऊंगा। जब तक पुलिस वाले शांत ना हो जाए तब तक मैं यहीं पे वेट कर लेता हूँ, ताकि पुलिस वाले मेरे को मारने, अगर मैं नीचे गया तो पुलिस वाले मेरे को मार डालेंगे। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि मेरी अगली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, चारों ओर से पुलिस हट गई है, तो अभी मैं हेलीकॉप्टर के अंदर बैठकर टिप्सन दादा के पास चला जाता हूँ। तो दोस्तों, अभी मैं हेलीकॉप्टर को उड़ा देता हूँ, फिर मैं टिप्सन दादा के पास जाता हूँ। टिप्सन दादा मेरा वेट कर रहे होंगे कि रुपये हीरो अभी तक भी नहीं आया। जल्द से जल्द टिप्सन दादा को हेलीकॉप्टर सौंपना पड़ेगा, ताकि उसको मीटिंग में जाने के लिए लेट ना हो। तो मैं फाइनली टिप्सन दादा के घर पर पहुँच चुका हूँ। तो दोस्तों, मेरे को सबसे पहले हेलीकॉप्टर को पार्क करना पड़ेगा। हेलीकॉप्टर को पार्क करने के लिए सबसे अच्छी जगह ढूंढनी पड़ेगी। तो दोस्तों, मेरे को पार्क करने के लिए जगह मिल गई है। उसके टिप्सन दादा के घर के पीछे पार्क कर देते हैं। यहाँ पे बहुत ही अच्छी जगह है, यहाँ पे हेलीकॉप्टर को लैंड कर देते हैं। हेलीकॉप्टर को पार्क करने के लिए बहुत ही अच्छी जगह मिल गई है। यहाँ पे हेलीकॉप्टर को धीरे से पार्क कर देते हैं। फिर टिप्सन दादा के पास जाकर टिप्सन दादा को कह देंगे, आपका हेलीकॉप्टर मैं लेके आया हूँ। टिप्सन दादा का वादा मैंने पूरा किया। अभी यहाँ पे हेलीकॉप्टर को पार्क कर देता हूँ। यार, बहुत ही मुश्किल हो रही है पार्क करने में। तो दोस्तों, मैंने फाइनली हेलीकॉप्टर को पार्क कर दिया है। अभी मैं हेलीकॉप्टर से नीचे उतर जाता हूँ और फिर टिप्सन दादा के पास चला जाता हूँ और बोल देता हूँ कि टिप्सन दादा, आपका हेलीकॉप्टर आ गया है। तो दोस्तों, टिप्सन दादा मेरा वेट कर रहे होंगे उसके घर के आगे, तो मैं उसके घर के आगे चला जाता हूँ। फिर टिप्सन दादा को बोल दूँगा कि टिप्सन दादा, आपका हेलीकॉप्टर आ गया है। टिप्सन दादा को ये पता नहीं चलना चाहिए कि मैं आपका हेलीकॉप्टर चोरी करके लाया हूँ। हेलो टिप्सन दादा, मैं आपके लिए हेलीकॉप्टर लेकर आया हूँ, आपके घर के पीछे मैंने पार्क कर दिया है। थैंक यू रुपये हीरो, थैंक यू। आज मैंने तुम्हारी अच्छी दोस्ती देख ली है यार, तुमने इतनी मुश्किलों से हेलीकॉप्टर लेकर आया, बहुत ही धन्यवाद धन्यवाद। ओके टिप्सन दादा, मैं अभी मेरे घर जा रहा हूँ। टिप्सन दादा, थैंक यू। तो दोस्तों, मैंने फाइनली टिप्सन दादा को उसका हेलीकॉप्टर ला के दे दिया। अभी टिप्सन दादा मीटिंग में पहुँच गए होंगे और मैं अभी अपने घर चला जाता हूँ। यार, टिप्सन दादा ने मेरे को काम दिया था, वो काम पूरा कर दिया है। टिप्सन दादा ने कहा था कि हेलीकॉप्टर ला के दो यार, फिर मैं हेलीकॉप्टर को ला कर दे दिया। टिप्सन दादा को ये पता नहीं चला कि मैं हेलीकॉप्टर चोरी करके लाया हूँ। तो अभी मेरे को घर जाने के लिए कोई अच्छी गाड़ी चाहिए होगी, तो मैं अच्छी अच्छी गाड़ी ढूंढ रहा हूँ, कोई गाड़ी मिल जाए तो दोस्तों, मेरे को गाड़ी मिल गई है, एम्बुलेंस है। एम्बुलेंस बहुत ही तेज़ चलती है, तो मैं एम्बुलेंस को ले लेता हूँ और फिर एम्बुलेंस में बैठकर मैं अपने घर जाता हूँ। यार, रोपे हीरो खेलने में बहुत ही मज़ा आया यार। मैं अभी अपने एम्बुलेंस को लेकर चला जाता हूँ घर पे। रोपे हीरो खेलने के लिए बहुत ही मज़ा आया यार। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना दोस्तों। थैंक यू, वेलकम, बाय।